सो गाइज़ ये है मेरा Redmi का 5A का मॉडल, जिसको कि यूज़ करते गाइज़ कम से कम 3 साल, 3 साढ़े 3 साल तो हो गए हैं गाइज़। और गाइज़ इसमें ये दिक्कत आ रही है कि इसमें जो कि है इसका स्पीकर जो कि है अब बैठ चुका है इसमें से, जो कि गाइज़ बहुत ही कम आवाज़ आती है। कुछ भी सुनता हूँ मैं, गाना वगैरह कुछ भी सुनता हूँ तो इसमें गाइज़ बिल्कुल ही मतलब कम आवाज़ आती है। अगर आपके साथ भी ऐसा ही होता है, आप भी कोई Redmi का या कोई चाइनीज़ फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हो और आपके फ़ोन की भी अगर जो कि है आवाज़ जो कि है कम गई है, मतलब पहले के मुकाबले पहले जैसी आवाज़ नहीं आ रही है, पहले इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आती थी, ठीक है। तो गाइस अब जो कि इसका स्पीकर जो कि थोड़ा सा मुझे लगता है कि बैठ गया है या स्पीकर में गंदगी जम गई है, बहुत कुछ भी हो सकता है। तो गाइस इसको अब ठीक कैसे करें, इसका इलाज क्या है, ठीक है। तो गाइस इसका इलाज एक ही है कि आप जो कि अपने फ़ोन को अपने किसी नज़दीकी सर्विस सेंटर पर ले जाओ। अगर आप Redmi का फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो आप जो कि है Redmi के सर्विस सेंटर पे जाओ और उनको बोलो कि मेरे स्पीकर की जो कि है आवाज़ जो कि है कम चुकी है, मतलब मेरा स्पीकर जो कि है अब मैं चेंज कराने वाला हो गया है। तो वो लोग क्या करेंगे, आपके फ़ोन में से जो कि पुराना स्पीकर जो कि है निकाल देंगे और जो कि नया स्पीकर जो कि है उसको चेंज कर देंगे। तो गाइज़ क्या होगा, आपके फ़ोन की जो आवाज़ जो होगी पहले की तरह हो जाएगी, जैसे आपने नया फ़ोन लिया था उस टाइम जैसी इसकी आवाज़, जितनी इसकी आवाज़ थी गाइस उतनी ही आपको मिल जाएगी। तो और गाइस कोई इसका इलाज नहीं है, आपको जो कि इसका सर्विस सेंटर पे जाके अपना स्पीकर जो कि है चेंज कराना ही पड़ेगा, तभी आपकी आवाज़ जो कि है पहले के मुकाबले जो कि है ठीक हो जाएगी। तो गाइज़ यही था आज की वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना और हो सके तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।